हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी बॉम्बे कराची बर्फ़ी। ये एक स्वीट है और जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो आइए हम बनाना शुरू करते हैं बॉम्बे कराची बर्फ़ी। बर्फ़ी बनाने के लिए हमें चाहिए एक बड़ा कप कॉर्नफ्लोर, 2 बड़े चम्मच घी, थोड़ी सी कटी हुई ड्राई फ्रूट्स। यहाँ पे मैं बादाम और काजू काट के मैं रखी हूँ। एक पिंच फूड कलर, मैं यहाँ पे रेड कलर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो ऑरेंज भी यूज़ कर सकते हैं। और एक बड़ी कप चीनी। तो आइए हम बनाना शुरू करते हैं बॉम्बे कराची बर्फ़ी। मैंने गैस ऑन कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे चीनी और पानी। ये मैं यहाँ पे थोड़ी सी पानी में डाल रही हूँ ताकि जो हमारा चीनी है बस अच्छी तरीके से इस पानी में घुल जाए। तो हम ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, जितने में हमारा ये चीनी अच्छी तरीके से घुल जाए उतना ही पानी डालेंगे। तो हम इसे घुलने के लिए छोड़ देते हैं। हमें इस चीनी का बस सिरप टाइप का बनाना है, सीरम टाइप का, कि जो हमारा चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो हम इसे मिक्स होने देते हैं। अब ये जो हमारा चीनी है वो पानी में अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। तो अब हम एक बॉल में डालेंगे कॉर्नफ्लोर और उसमें पानी डाल के अच्छी तरीके से कॉर्नफ्लोर को मिक्स करेंगे। ये जो हमारा कॉर्नफ्लोर है वो अच्छी तरीके से पानी में मिक्स हो चुका है। अब इसे हम इस चीनी वाले सिरप में डालेंगे। और हम अपना गैस जो है वो मीडियम कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिलाएंगे। धीरे धीरे ये खुद गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा, तो इसे हम थोड़ी देर चलाएंगे। ये जो हमारा कॉर्नफ्लोर है वो इसमें धीरे धीरे गाढ़ा होने लगा है। तो हम इसे इस तरीके से चलाते रहेंगे ताकि ये थोड़ी और गाढ़ा हो जाए। ये जो हमारा कॉर्नफ्लोर है वो गाढ़ा हो गया है। गैस हम धीमी कर देंगे और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी फूड कलर और कटी हुई ड्राई फ्रूट्स, और हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ये जो हमारा मिक्सचर है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच घी और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे इस तरीके से। और इसे हम पकने देंगे ताकि जो ये हमारा घी है वो इस मिक्सचर में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। तो हम इस तरीके से हम मिक्स करेंगे। ये जो हमारा मिक्सचर है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है और देखने में भी ये बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि इसका कलर बहुत अच्छे से आया है। और हम इसमें थोड़ी सी और घी डालेंगे। इसमें हम घी डालेंगे और इसे फिर से अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि जो ये हमारा घी है वो पूरे मिक्सचर में अच्छी तरीके से मिल जाए, ताकि खाने में ये बहुत स्वादिष्ट हो। तो हम ऐसे मिक्स करेंगे। ये जो हमारा मिक्सचर है वो बिल्कुल ही बन के रेडी है। अब हम गैस ऑफ करेंगे और इसे सर्व करेंगे। को एक प्लेट में निकाल लिया है और इसे हम थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। इसे हम 5 मिनट के लिए छोड़ देते हैं ताकि ये जो हमारा मिक्सचर है
वो अच्छी तरीके से सेट हो जाए ताकि हम इसे पीसेस में काट सकें। ये जो अब मेरा मिक्सचर है वो बिल्कुल ही ठंडा हो चुका है और ठंडा होके ये सेट हो गया है। तो अब हम इसे पीसेस में काटेंगे। अब जितने बड़े पीसेस चाहे उतने बड़े पीसेस आप काट सकते हैं। मैंने इसे पीसेस में काट दिया है। अब हम इसे थोड़ी सी गार्निश करेंगे इस तरीके से। इसमें मैंने बादाम, काजू और पिस्ता मैंने काट करके बारीक कूट के मैंने लिया है और ये हम गार्निश कर दिए हैं। अब ये बिल्कुल ही हमारा रेडी है। तो मैंने इसे पीसेस में काट लिया है। आप अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बनाइए। और आपको अगर ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट करें और लाइक करना ना भूलें। नेक्स्ट टाइम मैं फिर से एक नए रेसिपी के साथ आऊँगी। तब तक के लिए धन्यवाद।